सदियां तिकर गल होगी, ए लोक लहर ना ठल होगी, ए मुश्किल जद हल होगी, तेरी जित अटल होगी। तेरे हक हड़पण खातर हाकम ने हठ फड़िया सी, बन परवाना तू किसाना जा शमा ते सड़िया सी। स्टार्टिंग टाइम तुसी भी देखिया लगभग सारे कलाकार, असी भी मैं भी 10 बार पहले गया रहे भी उत्थे हफ्ता हफ्ता, ते हुण कलाकार क्यों नहीं कुछ आ रहे। माड़े लीडर ठग दे माड़े लीडर ठग दे माड़े लीडर ठग दे अपने हक मंग ले अतवादी लगदे अपने हक मंग ले अतवादी लगदे ओ सरकार चुनो ओ लोग अगे लैके आओ जेडे सिर्फ थोनू ए मंगण ते मजबूर ना करन पे सानू जी 5 किलो दाल मिल गई जां सानू 50 किलो दाने मिल गए इन्ने मिल गए मंगते ना बनो रोजगार मंगो। कदे पुगियां आसां आवे हावे कदे पुगियां आसाना कदे पुगियां आसाना पीजे खांदे जट दिस गए पीजे खांदे किसान दिस गए ओए खांदे दिसे सलफासाना। किसान मोर्चे तो ही एक कॉल अनाउंसमेंट हो जाती है भी कलाकार भरावां नूं हाथ जोड़ के बेनती है भी जो जो साडी बेनती मन लैंदे आ भी जे लीडर तुहानूं खाड़े लई बुलाउंदे ने तां बुक ना करियो फिर उहनां दी मन्नी जाऊगी। हां बिल्कुल बिल्कुल सीधा जवाब दोगे इलेक्शन लई बिल्कुल बिल्कुल पूरा जवाब है नहीं गावांगे जे उत्थों हुंदा। पम्मा डूमिया बई जी दे बारे कहना इस वेले मैनू लगता यही जी कोई गल ही नहीं है ना कोई अजिहा कोई चेहरा होगा जिहड़ा इन्हां नूं नहीं जानदा होगा क्योंकि इन्हां दी जिथे गायकी दे लोक फैन ने तो उत्थे इन्हां दीआं गल्लां दे गीतां दे विच जो बोल हुंदे ने ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਫੈਨ ਨੇ। ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੰਮਾ ਬਾਈ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ। ਬਾਈ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕ ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਫਤਿਹ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਾ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਸੋਲਖੀਆਂ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ਾ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਕਿਸਾਨ ਕੁਝ ਵੀਰ ਇਕੱਤਰ ਹੋ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਟੋਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਸਾਨ ਬੈਠਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸੋਲਖੀਆਂ ਦਾ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ਾ ਹੈ। ਕਿਵੇਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਬਾਈ ਬਹੁਤ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਚੋਣਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿੱਤ ਜਾਵਾਂਗੇ ਬਹੁਤ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਇਹ ਹਲੇ ਲੰਮਾ ਚੱਲੂਗਾ ਕੰਮ। ਹਾਂਜੀ ਥਲੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਦਿੱਲੀ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਇੰਟੀਮੇਸ਼ਨ ਲੱਗਦੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਸੰਘਰਸ਼ ਲੰਬਾ ਚੱਲੂਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਨੀ ਜਲਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਗਵਰਨਰ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪਾਸ ਕਰਾ ਲਿਆ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੱਥ ਵੱਢ ਕੇ ਦੇ ਦਈਏ ਲਾਈਕ ਜਿੱਦਾਂ ਮੋਦੀ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੀ ਆ ਇਹ ਉਹ ਵਾਪਸ ਲੈਣਾ ਇੰਨਾ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ ਪਰ ਇਹ ਸੰਘਰਸ਼ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹ ਸਾਲ ਵੀ ਲੰਬਾ ਚੱਲੇ 2 ਸਾਲ ਵੀ ਜਾਂ ਇਹ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਮਾਂ ਵੀ ਚੱਲ ਸਕਦਾ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਵੀ ਹੋਈਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਯਾਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਤਾਂ ਜੀ ਖਾ ਪੀ ਕੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪਾੜੇ ਦੇ ਲੋਕ ਕਹਿ ਲਵਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਮਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਅਕਿਰਤ ਘਾਣ ਲੋਕ ਵੀਰ ਜੀ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਹੱਕਾਂ ਲਈ ਜੂਝਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦ ਨੇ ਪਰ ਬਹੁਤਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਵੀ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਤਵਾਦੀ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਵੱਖਵਾਦੀ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਇਹ ਆਪਣੇ ਹੱਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕਿਸਾਨੀ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਾਂ ਧਰਮ ਕਹਿ ਲਓ ਜਨਮ ਤੋਂ ਕਹਿ ਲਓ ਹੈ ਨਾ ਦਸਾਂ ਨੌਹਾਂ ਦੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਇਹ ਚੱਲਿਆ ਹੋਇਆ ਮਿਸ਼ਨ ਔਰ ਅੱਜ ਲੋੜ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਇਸ ਨਿਮਰ ਬੇਨਤੀ ਵੀ ਕਰੂੰਗਾ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੂੰ ਵੀ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਖੁਦ ਵੀ 2-3 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਹੁਣ ਜਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਫੰਕਸ਼ਨਾਂ ਕਰਕੇ ਕੁਝ ਬੀਜੀ ਹੋ ਗਏ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਹਮਲਾ ਮਾਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਹੀਰਾਂ ਘੱਤ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਦਿੱਲੀ ਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰਡਰਾਂ 'ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਉਹੀ ਮਾਹੌਲ ਖੜਾ ਕਰੀਏ ਜੋ ਪਹਿਲਾਂ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਸਮੇਂ ਸੀਗਾ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਲਾਕਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹੋਰ ਲੋਕ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਯਾਰ ਕਾਫੀ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਗਏ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜਾਣ ਨਾ ਜਾਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਕੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਬਿਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਅਖਾੜੇ ਵਗੈਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਬੋਰਿੰਗ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੀ ਕਾਰਨ ਰਿਹਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਤਾਂ ਬਣਦਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਿੰਨਾ ਪਹਿਲੇ ਆਪਾਂ ਜਨੂੰਨ ਵੇਖਿਆ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਵੀ 26 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਘਟਿਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਹੁਣ ਕਹਿ ਲਈਏ ਵੀ ਅਸਲ ਯੋਧੇ ਹੁਣ ਬੈਠੇ ਆ। ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਗੱਲ ਆ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਾ ਮੈਂ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸੱਚ ਕਹੂੰਗਾ
जे कलाकार भाईचारा कवे स्टार्टिंग टाइम तुसी भी देखिया लगभग सारे कलाकार असी भी मैं भी 10 बार पहले गया रहे भी उत्थे हफ्ता हफ्ता तो हूँ कलाकार क्यों नहीं कुछ आ रहे हूँ आप एक दिन जावे 2 दिन स्टेज पर बोल के आ जाएंगे 70% को कलाकार मने ना मने मैं बिल्कुल सच कहना अपने लिए सच कहना कि साढ़े 70% निजी मुफाद ने वो निजी मुफाद इस तरह उत्थे जाने इतने लोगों च थोनू फंक्शन मिलते प्रोग्राम मिलते थोड़ा सारा सिस्टम थोड़ा उत्थे एक बार गीत बोलिया थोड़ा एक गीत जिन्ना जिते तुसीं लखां रुपया ला के करदे हो उत्थे एक बार बोलिया थोड़ा है ना ओना असर है वह सो कलाकारां दा तां वीर जी 70% ला के चलो निजी मुफाद आ पर असली जरनैल जिस तरह तुसीं कहा ना असली जरनैल वो ने कई भरा वह भी ने जिन्हां नूं 6-6 महीने हो गए तो पंजाब वापस मुड़ के आए नहीं 7 महीने हो गए वो बुजुर्ग बापू आ हुण तुसीं पोस्टां देखियां होणियां तो झुंगियां ते भी आ गिट्टे गिट्टे ते तां पानी खड़ा है तो फिर भी वो मंजे डाह के बैठे असली जुझारू लोग हो सकता वो एक बार भी तुहाडे चैनल मोहरे ना आए होण उत्थे स्टेज ते ना बोले होण पर असली जुझारू लोग उन्हां नूं सिज दा सलाम है कोई गीत नवा हुण किसानी दे तैयार है क्योंकि जदों ये चलता ही है जी प्रोग्राम शुरू ही होंदा है जी 26 नवंबर नूं उदों कलाकारां ने धड़ाधड़ गीत यूट्यूब सारी भरी जिन्ने भी लोग जाने तो नवे तो नवे गीत सुनने नूं मिलने हुण कलाकार जिहड़े हैगे उन्हां नूं की लगता भी लोगों का पहले उन्होंने देखा भी लोगों की अटैचमेंट है यार मोर्चे दे नाल कि इस करके जी कलाकार लगातार गीत लियांदे रहे हुण कलाकार भी चुप ने कोई नवे गीत इस तरह खेती दे उत्ते नहीं आ रहे स्पैशली ना कानूनां बारे जी नहीं नहीं करेंगे भाजी मैं थोड़ा मैं तो पहले दस सटा भी 70% निजी मुफाद ने पर असी महीने महीने बाद गीत देंदे रहे अपने 6 गीत रिलीज हो चुके 7वां बिल्कुल तैयार है उदियां 2 लाइन थोड़े नाल सांझे कर लेने जरूर सदियां तिकर गल होगी ए लोक लहर ना ठल होगी ए मुश्किल जद हल होगी तेरी जित अटल होगी तेरे हक हड़प्पण खातर हाकम ने हठ फड़िया सी बन परवाना तू किसाना जा शमा ते सड़िया सी बन परवाना तू किसाना जा शमा ते सड़िया सी ओ वाह वाह बहुत खूब कदों रिलीज़ हो रहा जी एक वीक वीर जी एक वीक तक अच्छा जी तो बिल्कुल जी कलाकारां नूं जरूर मैं भी लैके आउंदे रहना चाहिए क्योंकि जिस जिहड़ी चीज़ की हले चल रही है जित नहीं हुई जी तो उस चीज़ के गीत भी आने चाहिए आ गल्लां भी होनी चाहिए तो ही लोगों के प्रभाव बने रहे बिल्कुल बिल्कुल भीर जी तुसीं देखो पहला इस तरह लगता सी लोगों नूं पंजाब च भी कि जिहड़ा दिल्ली के बार्डरां ते नहीं गया उन्हूं लगता सीगा मेरा मैं जिंदगी च आया ही नहीं सो किते ना किते हौली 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 मैं थोड़े माध्यम जरिए भी बेनती करूँगा जिहड़े अपना पत्रकार भरा है क्योंकि सोशल मीडिया अज बहुत बड़ा एक युग है साडा हिस्सा है कि कोई ना कोई अपडेट किसानी नाल क्योंकि हुण टीवी दा कहन देखणे नूं हर दे हाथ च यूट्यूब आ जां सोशल मीडिया है ना वो कुछ ना कुछ आई जावे और लोगों नूं हुण जागरूक करन दा असली फायदा है क्योंकि जे हुण आपां हार गए तां मुड़ के पैर कदे जिंदगी च लग नहीं सकदे सो पंजाबियां दी हुण पग दी लड़ाई है इकली खेती दी लड़ाई नहीं सनिमर बेनती करूँगा कि जरूर समा कढ के उत्थे एक बार फिर बार्डरां ते आपां बहीरां कत्त के चलीए बहुत सारे जिहड़े लीडर किसानी लीडर कहिंदे भई इत्थे जिन्ने भी राजनीतिक लीडर आ जे अपना शक्ति प्रदर्शन करदे ने लोकां नूं गुमराह करदे ने तां इहनां दा विरोध कीता जावे ते हुण फिर कलाकार जिहड़े उत्थे किसानी मोर्चे ते देखदे सी बहुत सारे कलाकारां दे इहनां ने अखाड़े भी लाउणे फिर हुण कलाकार ओह जे अखाड़े बुक करवाउंदे ने जी लीडर भी साडियां चोणां लई पहलां जदों लीडर ने पहुँचना है किसी विधायक जिहड़ा मौजूदा उस तों बाद उहने हुण चोणां लड़नियां तां उत्थे भी कलाकार दिखणे आ जी उहनां बारे की है देखो इह सवाल तुहाडा बिल्कुल थली साहब सच्चा मैं जदों स्टार्टिंग समय गल होई ना मैं तुहानूं कहा भी 70% 30% उत्थे ठीक है कोई अंदरों हुंदा 70% कलाकारां दी इह रोजी रोटी है मैं अपने ते ला के कहना आ हुण इत्थे मेलियां च जाईदा मैनूं पैसे दित्ते हुंदे पर उत्थे मैं 5, 7, or 10 गीत मेरा कोई भी लाइव देख लियो वो किसानी नाल ही करदे आ हुण मैं मान लो जिस तरह तुसीं कहा इलैक्शन आ गए मैनूं सामके किसी ने कहा कि तुसीं किसानी इधरों इलैक्शन लड़ो मैं हाथ जोड़े भरावा अपना तो गायकी का यही बहुत सोहनी रोजी रोटी चली असी इस योग नहीं है और
कल नूं मैनूं कोई कहे कोई भी पार्टी देखो गाने तो मैं अपने गीत आ मैं उत्थे ये नहीं मैनूं कोई रोक सकता कि मैं उत्थे किसानी दे गीत नहीं ठीक है मैं अपने पैसे ले ले पर हो सकता जे मैं दस गीत गाने मैं दस ही किसानी दे गावां रोजी रोटी है बिल्कुल हथ खड़े कोई भी नहीं कलाकार कर सकता होर कोई बिजनेस है नहीं ट्रक किसी दे चलदे नहीं पहला करोना ने मार छड़े कि एक साल प्रोग्राम नहीं लगे पर जिथे जाना उत्थे किसानी की गल भावें विआह दा आया भावें मेले च गए हो किसी लीडर दी गए हो पर गल किसानी की जरूर होनी चाहिए पर इन ना हो पम्मा डूमेवाल जी ने किसानी के गीत गा ले ते उस तो बाद विधायक ने लोगों उन्होंने गीतों ही मतलब कि इमोशनल करके होर अपनी स्पीच करके ठगी लिया जी नहीं नहीं वीर जी लोग बहुत सियाने हो गए सोशल मीडिया मतलब पर यह गल सच है मैं बेनती जरूर करूँगा इस बार लोगों के फिलहाल जिहड़ा जिस तरह एक घोल अजे मुकया नहीं कि उ गल फिर ना आप हो पांच सत्त दिन पहले दारू पीती आपां नूं पेटी रख गए उहदे च अपनी बल्ले बल्ले हो जांदी पैसे दो चार हज़ार मिल गए इन्नी वोटियां दे वोटां पा के जिहड़ी वोट आ इह तुहाडी बहुत वड्डी ताकत रखदी आ आने वाली जनरेशन नूं जे चाहुंदे हो तुसीं कि आह हालात होने वाले ना हो पैलियाँ बेच बेच के जवाक कोई कनेडा अमेरिका आस्ट्रेलिया तुरे वह कोई रीज़न आ शौक किसी ने नहीं घर छड़न का पर यह जरूर बेनती करांगे कि वह सरकार चुनो वो लोग अगे लैके आओ जिहड़े सिर्फ थोनू यह मंगण ते मजबूर ना करन पे सानू जी पांच किलो दाल मिल गई या सानू पचास किलो दाने मिल गए इन्ने मिल गए मंगते ना बनो रोज़गार मंगो ये वोटरां नूं मैं जरूर अपील करूँगा कि ये हुण समां आ आने वाली जनरेशन लई जरूर तरस करो ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤੂੰ ਇਹ ਤਾਂ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਹਰੇਕ ਨੇ ਕਮਾਉਣੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਵੀ ਪੱਤਰਕਾਰੀ ਧੰਦਾ ਅਸੀਂ ਵਿਰੋਧ ਵੀ ਦਿਖਾਉਣਾ ਲੀਡਰ ਦਾ ਅਸੀਂ ਸਮਰਥਨ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਦਿਖਾਉਣਾ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਹੀ ਸਾਡਾ ਵੀ ਚੱਲਣਾ ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਹੈ ਪਰ ਜੇ ਕਾਲ ਉੱਥੋਂ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਤੋਂ ਹੀ ਇੱਕ ਕਾਲ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਵੀ ਕਲਾਕਾਰ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਆ ਵੀ ਜੇ ਸਾਡੀ ਬੇਨਤੀ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਆ ਵੀ ਜੇ ਲੀਡਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਖਾੜੇ ਲਈ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਬੁੱਕ ਨਾ ਕਰਿਓ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਨੀ ਜਾਊਗੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ क्योंकि इत्थे नाल खड़े हैं संयुक्त मोर्चे दे नाल इह च कोई शक नहीं हुण जे उत्थों कोई विगल वजदा कि तुसीं बिल्कुल नहीं जाना देखो मेलियां च तां हुण असीं जाणा उत्थे गल करनी पर उह कहण पे किसे वी पार्टी नूं जां तुसीं इस तरह ना करो तां बिल्कुल नाल समर्थन करो हाँ बिल्कुल बिल्कुल सीधा जवाब दोगे इलेक्शन लई बिल्कुल बिल्कुल कोरा जवाब है नहीं गावांगे जे उत्थों हुंदा पर कल नूं कोई विआह आ गया किसी भी लीडर पार्टी के उत्थे नहीं आप कह सकते हूँ पे वह परसनली फंक्शन है कलाकार ने पैसे लेने कि उत्थे भी नहीं विआह च भी उन्होंने गा वो असंभव आ पर जे अनाउंसमेंट तो उत्थे भी उत्थों भी नहीं करते इलेक्शन लई कर सकते ने बिल्कुल वो नाल आ बिल्कुल हिक डा के नाल आ ते कोई एक गीत होर कोई हुण होर नवा आ रिहा तुहाडा मैनूं एक किसानी टप्पे असीं कीते सीगे उह बड़े पसंद आ उस तों पहलां दो बोल रेडी कर रहे वो जरूर सांझे करूँगा हुंदे ने उस्तादां दे वी कई उस्ताद इत्थे कंजरां नूं वी कंजर टक्कर जांदे आ हुंदे ने उस्तादां दे वी कई उस्ताद इत्थे कंजरां नूं वी कंजर टक्कर जांदे आ एक्सीडेंट हो जावण हंडे ड्राइवरां दे पागलां दे डाक्टर पागल भी हो जांदे आ पोरसां कोलों जांदे हार सिकंदर भी पोरसां कोलों जांदे हार सिकंदर भी कतल इत्थे तां कातल भी हो जांदे आ अज दी जो अखबार ओ कल दी रद्दी है अज दी जो अखबार ओ कल दी रद्दी है वरतों बाद तां उड लफाफे जांदे ने ਪ੍ਰਾਹੁਣਿਆਂ ਦੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਪਰਾਉਣੇ ਬਈ ਨੱਥਲ ਇੱਥੇ ਝੋਟੇ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਮਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸਕਾ ਨਹੀਂ ਮਲਪੁਰ ਵਾਲਿਆ ਓਏ ਸਮਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸਕਾ ਨਹੀਂ ਮਲਪੁਰ ਵਾਲਿਆ ਓਏ ਜੋ ਰਾਤੀ ਚਮਕਣ ਦਿਨੇ ਕਿਤੇ ਖੋ ਜਾਂਦੇ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਫੈਨ ਹੈ ਦੁਨੀਆ थैंक यू भाजी कोशिश करते हैं करते रहेंगे इन्हों गलों ने रोजी रोटी दी है सो कोशिशा करते हैं तो करते रहेंगे इस तरह दी किसानी टप्पे जी दीवे बुझे अरमाना दे दीवे बुझे अरमाना दे राजधानी की जान दी ओ राजधानी की जान दी आ की दर्द किसानी दे राजधानी की जान दी की दर्द किसाना दे माड़े लीडर ठगदे आ माड़े लीडर ठगदे आ माड़े लीडर ठगदे आ
अपने हक मंग ले, अतवादी लगदे आ, अपने हक मंग ले अतवादी लगदे आ। कदे पुगियां आसाना वे हां वे, कदे पुगियां आसाना, कदे पुगियां आसाना, पीजे खांदे जट दिस गए, पीजे खांदे किसान दिस गए, ओए खांदे दिसे सलफासाना, पीजे खांदे जट दिस गए, खांदे दिसे सलफासाना। पाला आखदा है पम्मे नू, पाला आखदा पम्मे नू, चौधरी ना चुनिए, चौधरी ना चुनिए, बंदे झूठे ते निकम्मे नू, चौधरी ना चुनिए, बंदे झूठे ते निकम्मे नू। बहुत खूब, सो गल्लां भी होईयां, महफिल भी सजी, क्योंकि पम्मे बाई दे गीत वायरल नहीं हुंदे, बल्कि बहुत सारियां चीज़ां वायरल तो हो जांदियां ने, माड़ियां चीज़ां भी वायरल हो जांदियां ने, पर पम्मे दे गीत दिलां च राज करदे ने। सो इस करके पम्मे डुमेवाल नूं हर कोई बहुत प्यार करदे, बहुत सत्कार करदे। ते लास्ट दे विच बाई जी जिहड़े वीर हुण, क्योंकि अगे आपां नूं लोड़ है उत्थे, कुछ गिणती घटनी घटी भी है पहलां नालों, बेशक हुण जाण लग्गिया, पर हर एक दी जिहनूं जिहदे समर्थक हुंदे ने प्यार करन वाले, उह गल मान लैंदे आ, तां तुसीं जरूर अपने जिहड़े तुहाडे चाहुण वाले उहनां नूं। हाँ जी, सारयां नूं सुनिम्र बेनती करूँगा कि समें चों समां कढ के एक बार फिर दिल्ली दीआं बरूहां ते अपड़िए, क्योंकि ये लड़ाई किसी की निजी लड़ाई नहीं, ये हुण लड़ाई सिर्फ फसलां दी लड़ाई नहीं, पंजाब दी पग दी लड़ाई है, और किसान है तां जहान है। रोटी गूगल तो डाउनलोड होनी नहीं, रोटी अन्नदाता ही उगाऊगा, और ये हथ जोड़ के बेनती एक बार फिर हक दा अन्नदाता दे हक च नारा मारदे होइए, एक बार दिल्ली फिर वीरां घत के सारे पहुँचिए। दो लाइना लास्ट च थली साहब कह के थोड़ा धन्यवाद। जद पावर विच हुंदा ए हालात नहीं पुछदा, जद पावर विच हुंदा ए हालात नहीं पुछदा, जे लोड़ खून दी पै जाए बंदा जात नहीं पुछदा। अनपढ़ लोक तां देश ते अज हकूमत कर दे आ, अनपढ़ लोक तां देश ते अज हकूमत कर दे आ, ते पढ़े लिखे मैं खड़े गेट दे उत्ते वेखे ने, महलां वाले खान गोलियां नींद दियां, कुलियां वाले बिना बिस्तरे सुते वेखे ने। बहुत शुक्रिया भाई जी। सो ये पम्मा डुमेवाल जिन्होंने अपने चाहुण वाले नूं भी ये अपील की है, बेनती की है भी भरावो, ये लड़ाई जिहड़ी हैगी है साडी होण दी है, इस करके किसानां दे हक दे विच जिथे आपां ने नारा मारना उत्थे एक बार फिर तो मोर्चे ते जाके दिल्ली विखे जाके किसानां दे मोढे नाल मोढा जोड़ के और सरकार नूं हराउण तो बाद ही असीं वापस परतना। तो उम्मीद करते हाँ भी जिहड़ा ये माड़ा दौर आया, जिहड़े किसान लगातार डटे हुए ने सरकार दे खिलाफ, प्रदर्शन हो रहे ने थां थां ते, चाहे वह अलग अलग स्टेटां विच भी ने, तां उह साडी जित दा कारण जरूर बनदा। सतनाम सिंह दे नाल जगदीप सिंह थली, पंजाबी लुक चैनल, रूपनगर।